नमस्कार दोस्तों, ऑल इंडिया आशा न्यूज़ के तीसरे एपिसोड में हल्ला बोल के इस तीसरे एपिसोड में आपका स्वागत है। आपको क्या लगता है कि एक नॉर्मल जो जॉब करते हैं लोग वो कितने घंटे काम करते होंगे? 8 घंटे, 7 घंटे, 10 घंटे। लेकिन एक ऐसी भी कार्यकर्ता है हमारे बीच और हमारा इतना ख्याल रखती है जो कि जिनका काम करने का कोई लिमिट नहीं, यानी कि वो 24 घंटा काम करते रहते, 365 दिन काम करते रहती है। और आप लोग उन लोगों से बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ़ होंगे। हमारे जो है सोसाइटी समाज के एक स्तंभ है, वो है आशा कार्यकर्ता। आपको बता दें कि उनको 24 घंटे काम करना रहता है, कभी भी उनको फ़ोन आ जाए तो उनको जाना पड़ता है। तो इसी के लिए आज हम सवाल उठा रहे हैं। पहली मांगे हमने मांगी, दूसरी मांगे मांगी और आज तीसरी मांग लेकर हम आशा कार्यकर्ता के लिए जुड़े हुए हैं। उम्मीद है कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगेगा, इसलिए वीडियो को पहले ही लाइक कर दें और वीडियो को बिना रुके अंत तक देखें। आपको बता दें कि 24 घंटा काम करने वाली आशाओं को वेतन 2000 मात्र दिया जाता है, जिससे कि वो लोग बहुत ज़्यादा प्रभावित रहते हैं। इसका सॉल्यूशन भी हम बताएंगे, साथ में इससे परेशानी बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक देखें। आपको बता दें सबसे पहले परेशानी क्या होती है, फिर उसकी सॉल्यूशन की बात करते हैं। परेशानी ये होती है कि जब एक आशा कार्यकर्ता काम करती है तो उसके पीछे सिर्फ एक वो औरत नहीं रहती है, उनका परिवार, यानी कि औरत को देखने वाला उनका पति, उनका बेटा और भी जो लोग रहते हैं, बेटी, वो उनसे जुड़े रहते हैं। जब वो रात को निकलती हैं तो जितना डर और जितनी इज्जत की बात, प्रतिष्ठा की बात एक औरत को रहती है, उतनी उससे ज़्यादा जो है उसके बेटे और उनके पति के रहती है। तो ये बहुत बड़ा मुद्दा जब सामने आता है और ये 365 दिन आता है, तो ऐसा क्यों होता है कि इनको हमेशा से काम दिया जाता है? और ऐसा तो नहीं है कि इनका काम आने वाला नहीं, कोई भी वर्ग हो, कोई भी गांव हो, तो उसमें गर्भवती होगी ही औरत, और गर्भवती होगी तो उनका कोई समय निश्चित नहीं है कि आशाओं को सुविधा के लिए वो सुबह हो जाए चाहे दोपहर को हो जाए, वो कभी भी हो सकती है। यानी कि रात को भी सुनसान जगह पे 12 बजे 1 बजे भी हो सकती है और वहाँ पे आशा कार्यकर्ता को जाना पड़ रहा है। बहुत सारी आपको 3-4 हम लोग हमारे वीडियो पे आप देखिएगा, 3-4 वीडियो ऐसा है जहाँ पे आशाओं की मौत हो गई। हाल ही 2-3 दिन पहले एक व्यक्ति की मौत हो गई जब वो गर्भवती को दिखाने जा रही थी सुबह। तो इतनी हलचल के बावजूद, इतनी जो काम करने के बावजूद उनको सही मानदेय नहीं दिया जा रहा है, इसके खिलाफ भी हम लोग आवाज़ उठाए। लेकिन ये 24 घंटे की कार्यशैली क्यों? तो इसका समाधान क्या है? समाधान बहुत सिंपल है। आप लोग चाहिएगा, अगर आप लोगों के मन में भी कोई समाधान रहे तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। और आपको वैसे पता ही है कि हमारे चैनल से जो जुड़े रहते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करते हैं और शेयर करते हैं, उनको हमारी तरफ से छोटा सा गिफ्ट दिया जाता है ताकि आप लोग के लिए भी हम कुछ सुविधा प्रदान कर सके। हमारी जितनी अभी है लिमिट, उतनी हिसाब से हम आपको देने की कोशिश करते हैं ताकि आप लोग भी हमारे साथ जुड़े रहें, अच्छे से रहें। तो दोस्तों आगे बढ़ते हुए आपको भी अगर कोई कमेंट रखना है तो ज़रूर रखिएगा। इसका समाधान क्या है? समाधान यह है कि जैसे कि नाइट शिफ्ट होता है और डे शिफ्ट होता है, लेबर या फिर कोई भी वर्ग काम करते हैं, प्रोफेसर काम करते हैं जहाँ पे रात को भी पढ़ाई होता है, या फिर कोई ऐसे जगह जहाँ की रात को भी काम चल रहा है, दिन को भी काम चल रहा है। तो नाइट शिफ्ट होती है और डे शिफ्ट होती है। उसमें क्या होता है कि नाइट में भी 8 घंटे का काम करना रहता है और डे में भी 8 घंटे का काम करना है। क्या ऐसा नहीं हो सकता है कि जहां एक आशा का नियुक्ति किया गया है वहां 2 आशाओं का नियुक्ति किया जाए? 2 आशाओं को नियुक्ति करने से क्या होगा? एक तो पहला चीज होगा कि वर्कलोड मैनेजमेंट होगा, यानी कि काम का जो दबाव है वो बट जाएगा। आधा काम ये करेगी, आधा काम वो करेगी। दूसरा बात है कि उनको जो है सुविधा मिलेगी। जैसे 365 दिन में ऐसा हो सकता है कि 2 महीना आप रात को आप जिम्मेवारी संभालिए, 2 महीना हमारी जिम्मेवारी रहेगा, यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि बंटवारा हो जाए काम का। जैसे नाइट शिफ्ट अगर आशा ए है और आशा बी है, दोनों एक ही जगह पे काम कर रहे हैं, तो आशा ए 2 महीना रात को काम करेगी और आशा बी जो है दिन को काम करेगी। फिर 2 महीने बाद आशा बी जो है वो रात को काम करेगी और आशा ए दिन को काम करेगी। इस तरह से अगर हो जाए तो दोनों को अच्छा रहेगा, दोनों का काम का बंटवारा भी रहेगा। तो यही हमारे दिमाग में यही उपाय आई जो कि मैं सरकार को देना चाहता हूं। इसलिए मैं तीनों सरकार को, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया यानी प्रधानमंत्री जी को, आम आदमी पार्टी और बीजेपी को हम अपने वीडियो में टैग कर दिए। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको हमारा वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को छोटा रखते हैं, हल्ला बोल के इस एपिसोड में बस इतना ही। अगर आपको हमारा जो है अच्छा लगता है वीडियो, तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आप जुड़ जाइए। और आपका कमेंट हमारे लिए महत्वपूर्ण है। हमारी टीम जो है आपके कमेंट पे नज़र रखती है, आपके वीडियो लाइक करने की क्षमता पे नज़र रखती है। साथ ही आप जो जितने ग्रुप में शेयर करते हैं वो भी देखा जाता है।
तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। हम अगर प्रस्तुति अच्छा लगा हो हमारा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आशाओं से और जुड़े रहे। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।